नमस्कार साथियों, बायोग्राफी चैनल पर फिर से आप लोगों को और एक नए वीडियो में स्वागत है। आशा है आप लोग अपने जीवन में खुश होंगे, मस्त होंगे और मजे में भी होंगे। हमने आज फिर बॉलीवुड के बैकग्राउंड से जुड़ी हुई और एक नई किस्से से आप सभी को रूबरू कराने वाले हैं। बॉलीवुड की बैकग्राउंड में अनगिनत किस्से कहानियां छुपी हुई होती हैं जो कि आम जनों तक नहीं पहुंच पाते हैं। हमारे चैनल पर हम कोशिश करते हैं उन्हीं किस्से कहानियों को आपके सामने लाने की। तो चलिए कहानियों पे चलते हैं, शुरू करते हैं बॉलीवुड के बैकग्राउंड से जुड़ी हुई, छुपी हुई और एक नई किस्से। लता मंगेशकर की आवाज, आनंद जी के हर बोल से छलकता है होने वाली दुल्हन का दर्द। 44 साल पुराना गाना सुनते ही आंखों से छलकते हैं आंसू। हिंदी सिनेमा में आज से 44 साल पहले एक ऐसा गाना आया जो आज भी हर शादियों में जरूर बजता है। इस गाने के बोल ऐसे हैं, हर किसी की आंखों में आंसू ला देते हैं। वही लता मंगेशकर की आवाज इसे और खास बना देती है। सिनेमा की एक खासियत है, इसमें हमारे भावों को इस अंदाज में पेश किया जाता है कि हम बड़ी ही आसानी से इसके साथ जुड़ जाते हैं। इसमें सबसे बड़ा रोल निभाते हैं गाने। कई ऐसे गाने हैं जो सालों बाद भी जब लोग सुनते हैं तो उनकी आंखों में आंसू आ जाते हैं। बात करें लता मंगेशकर की तो वो एक बेहतरीन प्लेबैक सिंगर रही हैं जिनको आज भी उनके गीतों के लिए जाना जाता है। लता दीदी ने अपने करियर में कई कालजयी गीत गाए जिसकी वजह से उनको स्वर कोकिला कहा जाता है। आज हम एक ऐसे ही गाने की बात करेंगे जो आज भी बेटी की शादियों में बजता है और हर लड़की इस गाने पर परफॉर्म करती है और सबकी आंखों में आंसू आ जाते हैं। कौन सा है गाना? हम जिस गाने की बात कर रहे हैं वो है प्रेम रोग, जो साल 1982 में आई थी। इस फिल्म में ऋषि कपूर और पद्मिनी कोल्हापुरी की अदायगी ने लोगों का दिल जीत लिया। 44 साल पहले आई इस फिल्म का गाना हर लड़की की संगीत में जरूर बजता है और इस पर परफॉर्मेंस भी होता है। हम जिस गाने की बात कर रहे हैं वो है ये गलियां ये चौबारा, ये गलियां ये चौबारा। इस गाने में पद्मिनी अपने शादी से पहले डांस करती है और अपनी दोस्तों और घर वालों को बोलती है कि अब तो मैं परदेसी हो गई हूँ, अब यहाँ मत आना। गाने के बोल, यह गलियां यह चौबारा, यहाँ आना ना दोबारा, अब हम तो भये परदेसी के तेरा यहाँ कोई नहीं, के तेरा यहाँ कोई नहीं। ले जा रंग बिरंगी यादें, हंसने रोने की बुनियादें, हम तो भये परदेसी के तेरा यहाँ कोई नहीं, के तेरा यहाँ कोई नहीं। इस गाने के बोल लिखे थे संतोष आनंद ने और इसका संगीत दिया था लक्ष्मीकांत प्यारेलाल ने। लता जी ने अपनी सुरमई आवाज से इस गाने को कॉल्ड बना दिया। 6 मिनट 30 सेकंड के इस गाने की हर एक लाइन और हर एक अंतरा और मुखड़ा ऐसा है कि हर लड़की इससे कनेक्ट कर पाती है। ये गाना हर शादी फंक्शन में बजता है और इसे सुनकर हर कोई भावुक हो जाता है। इस गाने के बोल, म्यूजिक, लता जी की आवाज और पद्मिनी कोल्हापुरे का डांस एक ऐसा परफेक्ट कॉम्बो बनाता है कि इस गाने से हर कोई खुद को कनेक्ट कर पाता है। यही वजह है कि 44 साल बाद भी ये गाना हर शादी वाले गानों की प्लेलिस्ट में शामिल रहता है। आज भी लड़कियां करती है परफॉर्म। इस गाने का जादू ऐसा छाया है कि इसमें लड़कियां आज भी परफॉर्म करती है। ये गाना हर शादी फंक्शन में जरूर बजता है। ये गाना शादी होने पर जो भावनाएं लड़की के मन में होती है वो सब इस गाने में साफ नजर आती है। धन्यवाद साथियों। आज के इस वीडियो में हमने बॉलीवुड की आइकॉनिक मूवी प्रेम रोग के एक पॉपुलर गाने से जुड़ी हुई किस्से को आपके सामने रखने की कोशिश की है। उम्मीद है दोस्तों वीडियो आपको जरूर पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज एक सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।